नमस्कार मु सोनी चलतु आज जाना जदि छुआ मानू थंडा काश कफ हो कि पेटरे गैस अच्छी छुआ मैंने खाइबा पसंद करूना ताहले आपण मैंने छुआ मानू एमती कौन देवे जहाँद्वारा कि ये प्रोब्लेमटा सॉल्व हो छोट उपाय किंतु उपकारिता बहुत भल अच्छी छुआ मानू दौथे आपण मैंने क्षीर तो निहाती दौथे पीवाई कि किंतु नॉर्मल क्षीर गरम करी बर्नविटा हरिका कि किसी मिक्स करके दौथे किंतु रात्रि जितेबाला शोवाई कि जाते पिला जिते जाऊँ शोवाई कि ताहले आपण यही क्षीरटा को दे पारे। देखो प्रथम क्षीर प्रथम गरम कर दूची 2 ରୁ 3 थर फुटिला परे एथरे मु अल्प किछि अदा ऐड करिवे। एबे मु ऐड करिवेनी काहे ना छेना छेड़ीज। देखो ए क्षीरटा भल भाव फुटी सारा एबे देखो मु छोट खंडे अदा नहीं अदा कोरिकी दे दूची। जितेबाला मो पुओ को एबे तो से 5 वर्षर ऋषि को जितेबाला होता छोट कि प्रथम कि जितेबाला मुझे गाई क्षीर स्टार्ट करी तो मन बहुत डर थिला प्रथम कि क्षीर पीऊँच बाहर क्षीर ताकू पेट गैस हम कि कौन हम एमती बहुत प्रकार डर आसला मनरे किंतु जितेबाला मुझे अदा वाला क्षीर देती तो पेटरे तार गैस भी रोक ना थंडा काश भी हुए खास करी मुझे शीत दिन आरंभ हुए मु तार आरंभ कर दिए अदा वाला क्षीर। बहुत उपकारिता यार अच्छी आपण माने निजे ट्राए कले जानीपारे जे यार उपकारिता केते बेलिकी। देखूँ मु अदा टिके कोड़ी सारा पर भल भाव फुटे दूची आउ टिके नाकू चीनी भी ऐड करदेली। अदा रस काश कफ पाई कि थंडा पाई कि केते उपकारिता से आपण माने निहाती जानी थे। अधिक बड़ है मात्र कि आम मैंने पी था अदा रस तुलसी रस टिके महू टिके नाकू पी दी था किंतु छुआ मैंने तो पी पारे ताको तो दबाक पड़ो मेडिसिन उपर सब डिपेंड करी हुए एमती छोट छोट घरोई उपचार द्वारा भी छुआ मानकर देह ठीक हो जाए। देखो क्षीर भल भाव फुटी सारी आउ एबे मु भल भाव आपको छाणीदेवी जो कि अदा टिके टिके जाइथिबो सेटा जीवनी आउ छुआ माने खुशी खुशी भी अदा रस वाला क्षीर पीदेवे। एबे मो पाई कि भी यहाँ छाणी दूसरी कहीं मत भी लगुच टे थंडा टे बेलिकी मु भी पीए तो आप चाहिए तेल आपण मैंने भी पी पारे। जदि आपण मानक जदि थंडा लगुच टे आप भी पी पारे टिके हल्दी टिके नाकू मिक्स करके पीले रिजल्ट आहरी टिके भल हुए। हल्दी वाला क्षीर राति जिते छुआ जाऊँगी जिते शोवाई कि जिते जाऊँगी जदि देदेवे जदि ताले हल्दी वाला क्षीर आउ अदा रस वाला क्षीर ताले बहुत उपकारिता करि थाए थंडा पाई कि बहुत उपकारी। हल्दीर उपकारिता भी आपण मैंने जानी थे केते भल करि थाए। तो देखो ए हल्दी पकईकि टिके नाकू मिक्स कर दूची। एबे ऋषि जाऊँगी शोवाई कि तार डिनर सर जाइए आउ राति शोला टाइम रे ताकू मु एई क्षीरटा दे दिए पीवाई कि आ से खुशी खुशी भी पी दिए। जदि वीडियोटी आपको भल लगे ताले लाइक शेयर निहाती करिवे।